الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرأة ماتت وزوجها راض دخلت الجنة وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين لا تؤذيه قاتلك الله فإنما هو عندك دخيل يوشك أن يفارقك إلينا وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا باتت المرأة هاجرة فراش زوجها لعنتها الملائكة حتى تصبح أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم حضرات, میاں بیوی کے رشتے کو خوشگوار اور گھریلو زندگی کو پرسکون رکھنے کے لیے شریعت مطہرہ نے کچھ ہدایات بتائی ہے, جیسا کہ کل وہ ہدایات بتلائی گئی جو شوہروں کو دی گئی تھی کہ شوہر اپنے گھر میں کن ہدایات کے ساتھ رہے گا. اگر شوہر ان ہدایات پر عمل کرے, اس کا اہتمام کرے, تو یہ گھریلو زندگی بہت پرسکون گزرے گی. اسی طرح کچھ ہدایات وہ ہے جو شریعت نے بیویوں کو بتلائی کہ اگر بیویاں ان ہدایات پر عمل کرے, ان ہدایات کے مطابق گھروں میں زندگی گزارنا شروع کرے, تو گھر میں سکون آ جائے گا, وہ گھر جنت کا نمونہ بن جائے گا. اس لیے آج وہ ہدایات جس پر عمل کرنا بیویوں کے لیے ضروری ہے, ان ہدایات کو بیان کیا جا رہا ہے. سب سے پہلی ہدایت شوہر کی اطاعت کرنا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف روایات میں اس کی طرف متوجہ فرمایا, جائز کاموں میں شوہر کی اطاعت کرنا, شوہر کی بات کا ماننا بیوی پر فرض ہے. جس طرح نماز پڑھنا فرض ہے, اسی طرح شوہر جن جائز کاموں کا حکم کرے ان جائز کاموں کی اطاعت کرنا بھی فرض ہے. شوہر کا مرتبہ بیان کرتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ
عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, ابھی روایت پڑی خطبے میں جس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اگر میں کسی کو حکم کرتا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرے تو میں عورت کو حکم کرتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ وہ ایران گئے, یہ اس زمانے کا قصہ ہے جبکہ ابھی ایران فتح نہیں ہوا تھا, وہاں انہوں نے دیکھا کہ حاکم کے سامنے لوگ سجدہ کرتے ہیں. انہوں نے آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کا تذکرہ کیا کہ لوگ اپنے حاکم کو سجدہ کرتے ہیں, اس لیے یا رسول اللہ آپ تو زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم آپ کو سجدہ کریں. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالی کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, یہ پیشانی کسی اور کے سامنے نہیں ٹکتی, یہ صرف اللہ کے سامنے ہی ٹکتی ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا حق بتا رہے ہیں کہ یہ پیشانی ہم کہاں ٹکائیں گے, یہ پیشانی کسی قبر پر نہیں ٹکتی, یہ پیشانی غیر اللہ کے سامنے نہیں ٹکے گی, یہ تو صرف اللہ کے سامنے ٹکے گی. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, آپ مجھے بھی سجدہ نہیں کر سکتے, جب نبی کو سجدہ نہیں کر سکتے تو کسی ولی کو کیا سجدہ کر سکتے ہیں. اس سے یہ سبق ملا. پھر آگے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جملہ ارشاد فرمایا کہ اگر میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے, گویا شوہروں کا حق اتنا زیادہ ہے کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر میں کسی اور کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو بیویوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے, لیکن چونکہ غیر اللہ کا سجدہ جائز نہیں ہے اس لیے بیوی بھی اپنے شوہر کا سجدہ نہیں کر سکتی ہے. لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ذریعے سے شوہر کا مقام بتا رہے ہیں کہ شوہر کا مقام کتنا اونچا ہے, شوہر کا مرتبہ کتنا اونچا ہے. اسی طرح دوسری روایت جو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ایم امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو عورت اس حال میں مرے کہ اس کا شوہر اس سے خوش ہے تو وہ عورت سیدھی جنت میں جائے گی, شوہر راضی ہے, اس کا شوہر اس سے خوش ہے تو اس کے لیے اس حال میں مرنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کے لیے بشارت بتا رہے ہیں, اگر اس کا شوہر اس سے خوش ہے تو یہ عورت کے لیے جنت کا پروانہ ہے, سیدھی وہ عورت جنت میں جائے گی. تیسری روایت جو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے, فرماتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المرأة اذا صلت خمسها نمبر ایک, وصامت شهرها نمبر دو, واحسنت فرجها نمبر تین, واطاعت بعلها نمبر چار. کیا فرماتے ہیں, فلتدخل من ای باب الجنة شاءت او كما قال النبي صلی اللہ علیہ وسلم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عورت نے چند چیزوں کا اہتمام کیا, نمبر ایک پانچ وقت کی نماز پڑھتی رہی, اللہ کا حق ہے پانچ وقت کی نماز پڑھتی رہی, پھر فرمایا رمضان کے روزے رکھتی رہی, یہ دو چیزیں بیان کی جس کا تعلق حقوق اللہ سے ہے. پھر آگے کیا بیان فرمایا, وَأَحْسَنَتْ فَرْجَهَا اور اپنی عزت و آبرو بچاتی رہی, یعنی پاک دامن رہی, جب اس نے شوہر کے حوالے کیا ہے تو اب کسی اور سے تعلق قائم نہیں کر سکتی, پاک دامن رہی, اپنی عزت کی حفاظت کرتی رہی. پھر آگے فرمایا, وَأَطَاعَتْ بَعْلَهَا اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی رہی, نماز پڑھتی رہی, روزہ رکھتی رہی اور اپنی ذات کی اور اپنی آبرو کی حفاظت کرتی رہی اور اپنے شوہر کی فرما برداری کرتی رہی. کیا فرماتے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم,
फिर तो मजे ही मजे उस औरत को। क्या फरमाया कि कल कयामत के दिन वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहेगी जन्नत में चली जाएगी, सारे दरवाजे उसके लिए खुले हुए हैं, वो जिस दरवाजे से जाना चाहेगी। आप हसन फरमाते मिन अय्यि बाबिल जन्ना शाअत, जिस दरवाजे से चाहेगी वो जन्नत में दाखिल हो जाएगी। इससे बहुत आसान काम है, कोई लंबे चौड़े काम नहीं बयान किए। पांच वक्त की नमाज पढ़ते रहो, रोजे रखते रहो, अपनी आबरू की हिफाजत करते रहो और अपने शोहर की फरमाबरदारी करते रहो। बस ये काम करो, आपके लिए जन्नत पक्की है। बल्कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यूं फरमा रहे, जन्नत के जिस दरवाजे से चाहेंगे दाखिल हो जाएंगे। इसलिए शोहर की इताअत ये फर्ज है। जायज कामों में शोहर की बात का मानना, शोहर के हुक्मों का मानना यह औरत के जिम्मे जरूरी है। वाकियात लिखे, हदीस पाक में एक वाकियात है, बड़ा काबिल इबरत वाकिया है। वाकिया यह है, हजरत मालिक, हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला रिवायत करते हैं कि एक सहाबिया औरत थी, वो एक मकान के ऊपर के हिस्से में रहती थी। एक ऊपर का हिस्सा था, एक नीचे का हिस्सा था, वन प्लस जिसको बोलते हैं। ऊपर के हिस्से में जो है वो सहाबिया औरत रहती थी और उसके वालिद नीचे के हिस्से में रहते थे। अब्बा नीचे रह रहे हैं और बच्ची ऊपर रह रही है। अल्लाह की शान कि उसका शोहर कहीं किसी काम के लिए गया और बीवी को यह कहकर गया कि मेरे आने तक तुम घर से मत निकलना। शोहर चला गया। अब पीछे उसके वालिद बीमार हो गए। कहां बीमार हुए? जिस घर में रह रही है उसके नीचे उसके वालिद का घर है, उसके वालिद वहां उस घर में बीमार हो गए। सहाबियात कोई काम शरीयत के खिलाफ नहीं करती थी। ये थे सहाबा और ये थे सहाबियात। सहाबा की औरतों की जिंदगियां कि हर काम शरीयत के मुताबिक करेंगे। हमारा ये शोहर कहकर गया है कि तुम घर से मत निकलना, अभी इस बात को मानना मेरे लिए फर्ज है। अब उस सहाबिया ने जब ये सुना कि मेरे वालिद बीमार हो गए हैं, अब मुझे वालिद के पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, इसका मसला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम करे। चुनांचे सहाबिया ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पैगाम भेजा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ऊपर के मकान में रहती हूं और मेरे वालिद नीचे के मकान में रहते हैं। शोहर ने जाते वक्त ये अल्फाज कहे थे कि मेरे आने तक घर से बाहर न जाना। देखो ये सुनो, अच्छी तरह कान खोलकर सुनो कि बीवी का सबसे पहला हक शोहर का है, उसके बाद नंबर दो का हक उसके मां बाप का है। जब तक शादी नहीं हुई थी वहां तक मां बाप का हक था, शादी हो जाने के बाद अब पहला हक शोहर का हो गया। शोहर की बात का मानना जरूरी है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मसला पूछने के लिए पैगाम भेजा कि क्या मसला है, मैं अपने वालिद के पास नीचे मकान में जा सकती हूं कि नहीं जा सकती हूं, मेरे शोहर ये अल्फाज क्या कर गए हैं कि मेरे आने तक घर से बाहर न जाना, अब मेरे वालिद सख्त बीमार हो गए हैं, मैं क्या करूं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम घर में ठहरी रहो, जो शोहर ने कहा है उसको पूरा करो, कुर्बान जाइए। क्या शरीयत है और कैसा मानने का सहाबियात के दिलों में मिजाज है। जैसा वहां से जवाब आया, चुनांचे कुछ अरसे के बाद नहीं गई, कुछ अरसे के बाद उनके वालिद और ज्यादा बीमार हो गए। शुरू में तो कम बीमारी थी, बाद में बीमारी बढ़ गई। उसने फिर पूछवाया, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया तुम घर में ठहरी रहो, तुम्हारा शोहर अभी तक आया नहीं है, शोहर ने तुमको इजाजत नहीं दी है। हत्ता के उनके वालिद का इंतकाल हो गया, उसने कहला भेजा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि जी अब मैं क्या करूं, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया, उनके जनाजे में जा सकती हूं कि नहीं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चूंकि तुम्हारा शोहर ये अल्फाज कहकर गया था वो यहां है नहीं, इसलिए तुम जनाजे में नहीं जा सकते, तुम इसी पर अमल करेंगे। उस सहाबिया औरत ने दिल पर पत्थर रखा, मेरे वालिद का जनाजा है,
जज्बा तो ये है, शौक तो ये है, अंदर के अरमान तो ये है कि मैं अपने वालिद के जनाजे में शिरकत कर लूं, वालिद का चेहरा देख लूं। लेकिन उस सहाबिया औरत ने वालिद का चेहरा नहीं देखा और वालिद को इसी हाल में दफन कर दिया गया। खाविन की इताअत करना था। जब उसके वालिद को दफन करके आए, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत की तरफ पैगाम भेजा, मुबारक हो तुम, तुम्हारे इस सब्र की वजह से और शोहर की इताअत की वजह से अल्लाह ने तुम्हारे बाप की मग़फ़िरत कर दी। कुर्बान जाइए, क्या सहाबा थे, क्या सहाबियात थे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात और शरीयत की बात का कितना लिहाज करने वाले थे। दीन शौक के पूरा करने का नाम नहीं है, दीन इत्तिबा का नाम है। जैसा अल्लाह ने कहा, जैसा अल्लाह के नबी ने कहा, जो शरीयत हमको बतलाती है उसको मानने का नाम दीन है। इसलिए औरत अगर शोहर की फरमाबरदारी करे, उसकी वजह से बाप की मग़फ़िरत हो सकती है। उसने सब्र किया, उसके शोहर की इताअत की, उसके इस अमल की वजह से अल्लाह ने उसके बाप की मग़फ़िरत कर दी, उनके बाप के गुनाहों को माफ कर दिया। तो बताओ, जो औरत अपने शोहर की इताअत और फरमाबरदारी करेगी तो उस औरत को कितना सवाब मिलेगा। जब उसके इस अमल से किसी और की मग़फ़िरत हो रही है तो उसके इस अमल से उसको कितना जो सवाब मिलेगा। इसलिए जरूरत है इस बात की, ये सबसे अहम हुक्म है कि हम अपने शोहरों की फरमाबरदारी करें। इसमें आज तक जो कोताहियां हुई है, शोहर से माफी मांगना ये गुनाह है, नाफरमानी है। जब तक इसकी तलाफी नहीं होगी, गुनाह माफ नहीं होता। इसलिए जो है अपने शोहरों से माफी मांगना। हदीस पाक में मौजूद है, अभी जो रिवायत पढ़ी, हजरत मुआज बिन जबल रजी अल्लाह तआला इस रिवायत के रावी है, फरमाते हैं हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब दुनिया में कोई औरत अपने शोहर को तकलीफ पहुंचाती है, हमारी तरफ से इताअत का हुक्म है, तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। अगर बीवी शोहर को तकलीफ पहुंचाती है तो उस मर्द की वो बीवी जो जन्नत के अंदर हूरों में से हूर-ए-ईन, बड़ी आंखों वाली खूबसूरत हूर जो शोहर को मिलने वाली है, वो दुनिया की बीवी से खिताब करके कहती है, हे अल्लाह तुझे गारत करे, तू उसको तकलीफ मत पहुंचा, यानी शोहर को तकलीफ मत पहुंचा, इसलिए कि वो तेरे पास चंद दिन का मेहमान है, अनकरीब वो तुझे छोड़कर हमारे पास आने वाला है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जुमला इरशाद फरमा रहे हैं कि गैरत का तकाजा ये था कि इसकी नौबत ही नहीं आनी चाहिए थी। मर्द को भी तसल्ली है, औरत को भी ये समझाया जा रहा है कि तेरे पास चंद दिन का मेहमान है, तू कोशिश कर कि शोहर को हर तरह से राहत पहुंचाए, शोहर को तेरी तरफ से कोई तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए, शोहर की बातों का मानना उसको राहत पहुंचाना है, शोहर की तरफ से जो है उसको जो तकलीफ पेश आ रही है उसको दूर करना, उसको परेशान करने के बजाय उसको राहत पहुंचाना, ये तेरे लिए फर्ज है। इसलिए इसमें औरत को और बीवी को ये हुक्म है कि अपने शोहर को राहत पहुंचाए, और मर्द को भी और शोहर को भी तसल्ली है कि अगर औरत की तरफ से इजाए पहुंचे तो सब्र और तहम्मुल से काम ले लो। इसलिए कि जब दुनिया से जाओगे तो वहां तो ऐसी औरत और हूर-ए-ईन मिलने वाली है जो तुम्हें कभी तकलीफ नहीं पहुंचाएगी, वहां तो तुमको राहत ही राहत पहुंचने वाली है। तो गोया इस हदीस पाक से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शोहर को भी तसल्ली दे रहे हैं और औरत को यह हुक्म दे रहे हैं कि तुम्हारी तरफ से शोहर को तकलीफ नहीं पहुंचनी चाहिए। इसलिए जो है अगर घर में रहते हुए कोई ऐसी तकलीफ शोहर की तरफ से या कोई ऐसी परेशानी पेश आ गई तो उस मौके पर बीवी को चाहिए कि शोहर के साथ खुद भी सब्र करते हुए उस परेशानी और गम को झेलने और बर्दाश्त करने की कोशिश करे। वरना यह क्या बात है कि नेमतों में तो शोहर का साथ दिया जा रहा है और मुसीबत परेशानी के दिन शोहर से अलग हो जाए,
ये औरत को जेब नहीं देता। घर में कभी खुशी के दिन भी होते हैं, कभी तंगी के दिन भी होते हैं, कभी फरावानी के दिन भी होते हैं, कभी कस्म पुरसी के दिन भी होते हैं। इसलिए हर हाल में शोहर का साथ देना। अल्लाह फरावानी के दिन दिखाए तो भी शोहर का साथ, और अगर कुछ कमी बेशी आ गई, हालात आ गए, कुछ रुपयों के एतबार से, खर्चे के एतबार से कमी आ गई, तो इसका यह मतलब नहीं है कि जुबान पर शिकवा शिकायत आए। उस मौके पर भी अपने शोहर का साथ देना चाहिए। यह सबसे अहम हुक्म है जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवियों को दिया है कि अपने शोहर की इताअत करो, अपने शोहर को खुश रखो और उनको तकलीफ मत पहुंचाओ। दूसरा हुक्म, शोहर की खिदमत करना, यह भी बीवी के जिम्मे जरूरी है। अज़वाजे मुतहरात, उम्महातुल मुमिनीन, यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीजा बीवियां, मुमिनीन की माएं, इससे बढ़कर कोई औरतें नहीं हो सकती। कुर्बान जाइए, कैसा उन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की थी। उनके मुतालिक आता है कि वो सारी अज़वाजे मुतहरात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करती थी। हज़रत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा कुरैश की बहुत बाअसर, बारुसूख और मालदार औरत थी। कितना सारा माल था, लेकिन माल भी अपने शोहर पर लुटा दिया, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसको खैरात कर दिया अपनी आखिरत के नफे के लिए। चुनांचे उनके मुतालिक आता है, ऐसी बारुसूख औरत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा का माल लेकर मुल्क के शाम गए थे तिजारत करने के लिए, जिससे अल्लाह ने उनके माल में खूब बरकत दी थी। माल किसका था? हजरत खदीजा का माल था, तो अल्लाह ने माल भी खूब दिया था और असर रसूख भी दिया था। सारी चीजें मौजूद थी, नामवर थी, लेकिन उसके बावजूद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत जब बीवी बन गई, आप असलम शौहर बन गए, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ऐसी मालदार औरत भी अपनी जात से खुद करती थी। मेरा शोहर है नबी अपनी जगह पर, उनका मकाम अपनी जगह पर, लेकिन ये हमारे शोहर है, इसलिए उनकी खिदमत करना, खिदमत करके उनको राहत पहुंचाना, ये इन्होंने समझा था। अज़वाजे मुतहरात इसका अहतमाम करती थी। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में, अगरचे घर में काम करने वाली खादिमा मौजूद थी, लेकिन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का काम खुद अपने हाथ से अंजाम देना, आटा खुद पीसना, खाना खुद पकाना, बिस्तर अपने हाथ से खुद बिछाना, वजू का पानी खुद लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश करना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी के लिए जो ऊंट भेजते थे उनके लिए पहले कलादा, कलादा कहते हार बनाकर उस ऊंट के गले में डाला जाता था कि ये कुर्बानी के दिनों में ज़बह होने वाला जानवर है, तो वो कलादा अपने हाथ से आयशा खुद बनाती थी, ताकि ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जानवर कुर्बान करेंगे उनके गले में पहनाया जाए। इसी तरह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में अपने हाथ से खुद कंघा करती थी, आपके सर को दबाना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में कंघा करना, जिसमें मुबारक पर कभी कभी इत्र मला करती थी। कौन है? आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ज़ौजे मुतहरा है, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर लाइन की खिदमत कर रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े अपने हाथ से धोया करती थी, सोते वक्त मिसवाक और पानी सरहाने लाकर रख देती थी, मिसवाक को सफाई के घर से उसको धोकर रख देती थी, घर में कोई मेहमान आता मेहमान की खिदमत भी खुद अंजाम देती थी। देखो, ये थी ज़ौजे मुतहरा हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो इतने सारे काम घर के कर रही है। इसलिए जो है, अगर हम ये काम कर रहे हैं, सुन्नत समझ कर करना चाहिए, इस पर हमको अल्लाह सवाब देंगे, इस पर अल्लाह की तरफ से अज्र मिलेगा, और हम अल्लाह का हुक्म पूरा कर रहे हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीम दी उस तालीम पर अमल कर रहे हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के मुतालिक आता है, चक्की चलाते चलाते उनके हाथ में भी निशान पड़ गए थे, मशक में पानी भर भर कर खुद लाती थी,
जिसकी वजह से सीने पर भी निशान पड़ गए थे। घर में खुद झाड़ू देती थी, जिसकी वजह से कपड़े मैले कुचेले रहते थे। खाना खुद तैयार करती थी, जिसकी वजह से कपड़े सियाह हो जाते थे। इन सारे घरेलू कामकाज के साथ साथ हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा सारे घर के काम में खुद तकलीफ उठाती थी। एक मरतबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ गुलाम और बांदिया आई तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि जाओ एक खादिम मांग लाओ, एक नौकर मांग लाओ, जो हमारे घर में सहूलत हो जाएगी। इतने सारे काम वो नौकर कर लेगा तो तुम्हारे लिए कुछ जो है ताउन और मदद हो जाएगी। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा आई, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ लोग बैठे हुए थे। आई क्यों थी? नौकर मांगने के लिए। नौकर आए हैं, बांदी आई है, गुलाम आए हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने शर्मा कर कुछ नहीं कहा, वापस चली गई, क्योंकि वहां सारे लोग बैठे हुए थे आप असलम के पास, बजाय सवाल करने के वापस आ गई। दूसरे दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपनी बेटी के घर तशरीफ लाए और पूछा तुम क्यों आई थी? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कोई जवाब नहीं दिया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि फिर मैंने फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के जाने की वजह बयान की। फातिमा कुछ नहीं बोल रही है, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के जाने की वजह बयान कर रहे हैं। फरमाया हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वजह बयान कर दी तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या मैं तुमको नौकर से बेहतरीन चीज न बताऊं? देखो ये थे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सहाबा की तरबियत करते थे। बजाय दुनिया की चीजों के, असबाब के, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आमाल की तरफ मुतवज्जे किया। क्या फरमाया? सोते वक्त 33 मरतबा सुभान अल्लाह पढ़ लो, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लो, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ लो। ये खादिम से कई दर्जा बेहतर है। मुसलमान बहनों, ये दोनों जहां की सरदार की बेटी है, जन्नत की औरतों की सरदार है, अपने शौहर की खिदमत कर रही है, अपने घर के सारे काम खुद अंजाम दे रही है। एक मिसाली बीवी की जिम्मेदारी यह है कि घर के काम खुद करे, शौहर की खिदमत को अपनी सआदत समझे और उसमें यह नीयत करे कि शौहर की खिदमत से शौहर का हक अदा होगा, अल्लाह इससे राजी होंगे, तो ये हमारी खिदमत भी, हमारा ये घर का काम भी दीन और इबादत बन जाएगा। ये सबसे अहम चीज है। इसलिए ये दूसरी चीज हो गई कि हम जो है अपने घर में अपने शौहर की खिदमत का एहतमाम करें। तीसरी चीज ये औरत की खूबी में से यह है, बीवी की खूबी में से यह है, और बेहतरीन औरत वो है जो पर्दे का एहतमाम करने वाली हो। इफ्फत और हया पर्दे की वजह से बाकी रहेगी। एक मरतबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में बात चली कि दुनिया की औरतों में से बेहतरीन औरत कौन सी है। किसी ने कुछ बयान किया, किसी ने कुछ बयान किया, जिसको जैसा जवाब मालूम हुआ वैसा जवाब दिया। खैर, हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु उठे वहां से और घर पर तशरीफ लाए। सईदा हज़रत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा को बताया कि आज मजलिसे नबवी में यह सवाल आया। क्या सवाल आया? कि दुनिया में सबसे बेहतरीन औरत कौन सी है। सईदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया इसका जवाब मुझको मालूम है। क्या जवाब देती है? जवाब देती है सबसे बेहतरीन औरत वो है जिसमें दो खूबियां हो। देखो, दो काम, दो खूबियां उस औरत की बयान कर रही है जो दुनिया में सबसे बेहतरीन औरत है। क्या फरमाया? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया दुनिया की सबसे बेहतरीन औरत वो है जिसने किसी पराए मर्द के चेहरे पर निगाह न डाली हो। कुर्बान जाइए, कैसी हया और इफ्फत की चादर पहनने वाली वो औरत कि उसने अपनी निगाह किसी पराए मर्द के चेहरे पर नहीं डाली। मोबाइल में भी, व्हाट्सएप में भी हम बयान सुने, मौलाना की तस्वीरें न देखे, ये बहुत जरूरी है।
पराया मर्द पराया मर्द है, गुनाह के काम हो रहे हैं। बेहतरीन औरत की खूबी यह है कि वो पराए मर्द के चेहरे पर निकाह न डाले। दूसरी खूबी क्या बयान की? दूसरी खूबी यह बयान की बेहतरीन औरत वो है, कुर्बान जाइए, औरत की हया पर, औरत की इफ्फत और पाक दामनी पर। हक था हजरत फातिमा को जवाब देने का, इसलिए कि हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने इसी तरह जिंदगी गुजारी थी। ये कहकर मरी थी, मेरे जनाजे में ज्यादा लोगों को जमा मत करना, मेरा जनाजा महरम उठाए, ताकि अगर कोई नामहरम उठाए तो उसके दिल में यह ख्याल ना आए फातिमा दुबली थी या मोटी थी। इसलिए जवाब फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ही का हो सकता है जो हया के साथ जिंदगी गुजारी। क्या बयान कर रही है? बेहतरीन औरत वो है, एक तो बयान की किसी पराए मर्द को न देखा हो, दूसरा यह बयान कर रही है बेहतरीन औरत वो है जो इतनी पर्दा नशीन, इतनी बापर्दा कि उसके चेहरे पर भी किसी पराए मर्द की निगाह न पड़ी हो। हमारा पर्दा गैरों ने छीन लिया, हमारा पर्दा नई तहजीब ने हमारा पर्दा छीन लिया। औरत की इज्जत, औरत का जेवर पर्दे में था। जब तक यह पर्दा बाकी था, जब तक औरत अपना इस चीज का लिहाज कर रही थी, वहां तक माशरे में गुनाह नहीं थे। पर्दा उठ गया, पर्दा रुखसत हो गया, कौन भाई है और कौन नामहरम है, तमीज खत्म हो गई। इसलिए हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है बेहतरीन औरत वो है कि जिसके चेहरे पर भी किसी पराए मर्द की निगाह न पड़ी हो। जब यह जवाब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु लेकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में गए सुनाया, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फातिमतु बुज़अतुम मिन्नी, फातिमा तो मेरे जिगर का टुकड़ा है। यह हक है हजरत फातिमा को जवाब देने का। आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं यह फितनों का दौर है। घर में अशिया मुहैया करना यह शोहर की जिम्मेदारी थी, बाहर के सामान लाना शोहर की जिम्मेदारी थी, फल फ्रूट खरीदना शोहर की जिम्मेदारी थी। जो काम शोहर के थे आज वो औरत को करने पड़ रहे हैं। स्कूल बच्चे को पहुंचाना लेने जाना ये शोहर की जिम्मेदारी थी, औरत को इसकी वजह से बाहर निकलने की इजाजत नहीं थी, औरतें इसकी वजह से बाहर नहीं निकलती थी। ये माशरा था और ये इस्लामी हुक्म था। आज अल्लाह माफ करे, शोहर को इसका टाइम नहीं है। जब तक शोहर ये काम करता था औरत घर में महफूज थी। औरत इस बहाने से बाहर आई, आहिस्ता आहिस्ता पर्दा गया, अब बहुत सारे मर्द उस औरत को ललचाई हुई निगाह से देखने वाले बन गए, जिसकी वजह से माशरे से हया खत्म हो गई। इसलिए जो है हम यही ताकीद करेंगे, अगर ये काम हम कर सकते हैं, बाजार हम ला सकते हैं, सामान हम खरीद सकते हैं, जो काम हम कर सकते हैं वो काम शोहरों को करने चाहिए, ताकि जितना कम से कम औरत बाहर निकले इतना औरत की हया बाकी रहेगी। कुरान का हुक्म है वकर्न फी बुयूतिकुन, औरत अपने घर में जमी रहे, बगैर जरूरत के घर से बाहर न निकले। उसके लिए यही हया और इफ्फत का जामिन है कि वो अपने आप को घर में महफूज रखे। अगर निकलने की जरूरत पेश आई तो पूरे पर्दे के अहतमाम के साथ, हमारे सर से लेकर पांव तक कोई चीज नजर नहीं आनी चाहिए। ये भी अजीब अजीब फैशनेबल बुरके निकले हैं, हमारे बुरके को भी एक सादे नए बुरके की जरूरत है। ऐसा बुरका पहनकर निकलते हैं कि वो बुरका भी मर्दों को कशिश का जरिया बनता है। आंखों वाले बुरके, आंखें खुली है, शरीयत ने इसकी इजाजत नहीं दी है, आंखों से तो जिना होता है, आंखें भी छुप जानी चाहिए। ऐसे बुरके होने चाहिए जो सादा हो, जेबो जीनत वाले, बनाओ संघार वाले ना हो, कि जिसकी वजह से हम, जैसा हदीस पाक में आता है, एक जमाना आएगा कि औरतें
अपने आप को यूं समझेगी कि मैं पर्दे के साथ हूं, दुनिया के अंदर वो यूं समझेगी मैं पर्दे के साथ हूं, लेकिन कयामत के दिन आखिरत में वो नंगी होगी। समझ रही है कि हमने पर्दे का अहतमाम किया लेकिन जैसा करना चाहिए वैसा नहीं किया, तो उसकी सजा आखिरत में ये होगी। हदीस पाक में है कि वो इस तरह अपने घरों से निकलती है, माइलातुन मुमीलातुन, लोगों को अपनी तरफ माइल करने वाली, लोगों को अपनी तरफ माइल करने वाली, बजने वाले जेवर पहनकर निकल रही है, ऐसे चप्पल पहनकर निकल रही है जो मर्दों को अपनी तरफ माइल कर रही है, और अपने बाल को इस तरीके से ऊंट की कोहान की तरह बनाकर निकल रही है। हदीस पाक में है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो औरत जन्नत में तो क्या जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगी। इसलिए जरूरत है इस बात की कि इन फैशनेबल चीजों से अपने आप को बचाए। और आखिरी बात जो आज के मौजू से ताल्लुक है, जिसको हदीस पाक में पढ़कर सुनाया गया, ये भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मर्द ने अपनी बीवी को अपने बिस्तर की तरफ दावत दी और वो नहीं गई, शोहर रात भर उससे नाराज रहा, तो औरत पर फरिश्ते सुबह तक लानत करते रहेंगे। दूसरी रिवायत में है, जो औरत शोहर के बिस्तरे से अलग रहकर रात गुजारेगी, फरिश्ते उस पर सुबह तक लानत भेजते रहेंगे। और तीसरी रिवायत में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, जब कोई आदमी अपनी बीवी को अपने बिस्तर की तरफ दावत देता है और औरत इनकार करती है, तो जो जात आसमान में है यानी अल्लाह उस पर नाराज हो जाता है, यहां तक के शोहर उससे राजी हो जाए। इसलिए जब तक कोई माकूल उज्र नहीं है, शोहर के इस दावत पर औरत को इनकार नहीं करना चाहिए। अगर औरत ने इनकार किया और शोहर उससे नाराज रहा, तो ये औरत फरिश्ते की लानत में रहेगी, और हदीस पाक में आया कि अल्लाह भी उससे नाराज रहेगी। निकाह करने का मकसद क्या था? निकाह का मकसद यही था कि इफ्फत और इस्मत बाकी रहती, शोहर की भी इफ्फत बाकी रहती और जो है शोहर की भी हया बाकी रहती और औरत की भी इफ्फत और इस्मत बाकी रहती। इसी मकसद के लिए निकाह किया गया है। मियां बीवी का ताल्लुक हलाल है। हदीस पाक में है, जब शोहर बीवी को मोहब्बत की निगाह से देखता है, बीवी शोहर को मोहब्बत की निगाह से देखती है, दोनों को अल्लाह रहमत की निगाह से देखते हैं। और एक हदीस पाक में है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शोहर अपनी बीवी से अपनी जरूरत पूरी करता है तो इस पर सदके का सवाब मिलता है। साहबा ने पूछा, ये अल्लाह के नबी ये तो अपनी ख्वाहिश पूरी कर रहा है, उस पर सदके का सवाब। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये अपनी ख्वाहिश गलत जगह पूरी करता गुनाह ना होता। इसलिए हम ताकीद करेंगे कि अपने मर्दों की निगाह को महफूज रखने के लिए हमें अपने आप को घर में इस काम से इनकार नहीं करना चाहिए, वरना लिखा है बुजुर्गों ने, जो आदमी भूखा रहेगा वो बाहर खाना तलाश करेगा। औरत को बुलाने के बावजूद अगर वो मर्द की जरूरत पूरी नहीं करेगी तो नतीजा एक होगा कि मर्द बाहर जाकर जिना करेगा और इस जिना में मुब्तला करने का जरिया उसकी बीवी बनेगी। ये वाकियात बहुत आए दिन वाकियात सामने आ रहे हैं। मर्द और औरत के दरमियान दूरी का बाइस एक ये भी है। पूछा जाता है, कैसे सोते हो? मर्द अलग कमरे में सोता है, बीवी अलग कमरे में सोती है। शादी करने का मकसद क्या था? निकाह का मकसद क्या था? दोनों को एक साथ सोना चाहिए। इसलिए ये शरीयत का हुक्म है। कहीं ऐसा न हो कि इसमें हमारी तरफ से कोताही हुई और हमारा मर्द जिना में मुब्तला हो गया, हराम काम में मुब्तला हो गया। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, औरत को इसकी इजाजत नहीं है कि वो औरत अपने शोहर के बिस्तर से अलग रात गुजारे, अपनी जरूरत को पूरा, शोहर की जरूरत को पूरा करने के लिए अपने आप को पेश नहीं करेगी तो फरिश्ते उस पर सुबह तक लानत करते रहेंगे। और जैसा कि हदीस पाक में बतलाया गया,
हुजूर पाक असलम कसम खाकर फरमा रहे, जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, जब कोई आदमी अपनी बीवी को अपने बिस्तर की तरफ अपनी जरूरत के लिए दावत देता है और औरत इनकार करती है, तो जो जात आसमानों में है यानी अल्लाह उस पर नाराज होते हैं, यहां तक के शोहर राजी हो जाए। जब तक शोहर राजी नहीं होगा वहां तक वो औरत अल्लाह की नाराजगी में रहेगी। इसलिए जो है माशरे में हया को बाकी रखने के लिए, शोहर को जिना से बचाने के लिए, बुरे बुरे ख्यालात से बचाने के लिए, जब अल्लाह ने हलाल जरिया दे दिया है तो इसकी तरफ जो है हमें बेतवज्जुही और गफलत नहीं करनी चाहिए, और यह समझना चाहिए कि इस अमल पर मियां बीवी का ताल्लुक कायम होगा, अल्लाह तबारक व ताला सदके का सवाब देंगे, और जब गुसल करेंगे हदीस पाक में है अल्लाह दोनों के गुनाह माफ कर देते हैं। अल्लाह ताला हम सबको इन बातों का एहतिमाम करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिक व तबारक इस्मक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक ला इलाहा इल्लल्लाहु अल अहदुस समदुल लजी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وسلمه لنا متقبلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وحربا لأعدائك نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك عن خلقك اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم نور قلبي بنور معرفتك اللهم طهر قلبي عن غيرك اللهم إني أسألك حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذما مغفورا وتجارة لن تبور اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم اے اللہ تم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم گنہگار ہے خطا کار ہے سیاہ کار مجرم ہے اے اللہ آپ نے جن کاموں کے حکم دیا اسے بجا نہ لائے آپ نے جن کاموں سے منع فرمایا اسی کا ارتکاب کرتے رہے گناہ کر کر کے ہم نے تو اپنی ذاتوں پر ظلم کیا ہے آپ کا دیا ہوا کھاتے رہے اور آپ ہی کا مقابلہ کرتے رہے آپ کا دیا ہوا پہنتے رہے اور آپ ہی کی ناشکری کرتے رہے
अल्लाह बदन का कोई ऐसा उज्व नहीं बचा जिस उज्व को गुनाह में मुबतला करके गंदा न किया हो। हमारी आंखें गंदी, हमारे कान गंदे, हमारी जुबान गंदी, सर से लेकर पांव तक गंदगी में डूबे हुए है। अल्लाह खुद डूबा हुआ नहीं निकला करता। अल्लाह हमारे गुनाह चाहे जमीन के जर्रात से, बारिश के कतरों से, दरख्तों के पत्तों से ज्यादा हो, आपकी मगफिरत हमारे गुनाहों से ज्यादा वसी है। अल्लाह सही फरमाया है, अल्लाहुम मग़फिरतुक औसऊ मिन दुनूबिना व रहमतुक अरजा इंदना मिन आमालिना। अल्लाह आपकी रहमत तो बहुत, आपकी मग़फिरत तो बहुत वसी है। अल्लाह आपने बड़े बड़े गुनहगारों को माफ किया है। अल्लाह पूरी जिंदगी या सनम कहने वाला उसकी जुबान से बगैर इख्तियार के या समझ निकल गया। आपने फरमाया बला मैं हाजिर हूँ, बोल मेरे बंदे। अल्लाह जो हमेशा की दूसरों गैरुल्लाह को पुकारने वाला भूल से एक मर्तबा आपको पुकार लेता है, आप उसका जवाब दे देते हैं। अल्लाह आप तो सबके रब है। अल्लाह आज तक आपने हमको निभाया है। अल्लाह आज तक आपने हमारी सारी जरूरतों को पूरा किया है। अल्लाह हमारी सबसे बड़ी जरूरत यह है कि अल्लाह हमारी मगफिरत हो जाए, अल्लाह हमारे गुनाह माफ हो जाए। अल्लाह आप ही माफ करने वाले हैं। अल्लाह आपकी मगफिरत के हम सख्त मोहताज हैं। अल्लाह तू हमारी, हमारे माँ बाप की मगफिरत फरमा, हमारे बीवी बच्चों की मगफिरत फरमा, हमारे भाई बहनों की मगफिरत फरमा, हमारे रिश्तेदार अईजा अकारिब की मगफिरत फरमा, हमारे दोस्त अहबाब की मगफिरत फरमा। अल्लाह हमारे असातिज़ा तलामीज़ा की मगफिरत फरमा, जिन्होंने हमसे दुआओं के लिए कहा नहीं कह सके, मुतवक्के रहे। अल्लाह मुमिनीन मुमिनात सबके गुनाहों को माफ फरमा दे, सबके छोटे बड़े अव्वल आखिर जाहिर बातिन सारे गुनाहों को माफ फरमा, हमारी सैयाद को हसनात से मुबद्दल फरमा। अल्लाह अल्लाह हम तो बहुत चाहते हैं कि आपकी फरमाबरदारी करते रहे, आपके रजा वाले काम करते रहे, गुनाह से अपने आप को बचाते रहे। आपने रमजान का महीना भी तो इसीलिए दिया था कि हम अपने आप को गुनाह से बचा लेते, नेकियों का अहतमाम कर लेते, हम अपनी आंखों का रोजा रख लेते, अपनी जुबान का रोजा रख लेते, अपने दिमाग का रोजा रख लेते। अल्लाह हम तो भूखे प्यासे रहे लेकिन हमारी आंख आजाद रही, हम प्यासे रहे लेकिन हमारी जुबान आजाद रही, कितने सारों का दिल तोड़ती रही, कितने सारों की गीबतें करती रही। अल्लाह रोजे की बरकतों से हम महरूम हो गए। अल्लाह आप तो अमल की तौफीक महरूम करने के लिए नहीं देते लेकिन मौला हम अपनी कोताहियों से बाज नहीं आते हैं। अल्लाह हम आज आपके सामने सच्ची तौबा करते हैं। अल्लाह तो हमारी कोताहियों को माफ फरमा, अल्लाह हमारी बदअमलियों को माफ फरमा, हमारी सुस्ती और गफलतों को माफ फरमा, हमारी गुनाह की आदतों को माफ फरमा। आइंदा अल्लाह अच्छी बातों का आदि बना, नेकियों का आदि बना, अल्लाह तकवे का आदि बना। अल्लाह तकवे का जेवर हमको पहना दे, अल्लाह हया का जेवर हमको पहना दे। अल्लाह जो हया हमारी रुखसत हो गई, पता नहीं कौन से दुश्मन ने हमारी हया पर डाका डाल दिया, अल्लाह हमारी हया को छीन लिया। अल्लाह जो हया की चादर इस्लाम ने हमें और औरतों को पहनाई थी, अल्लाह आज वो हया गलियों में नजर नहीं आती, आज वो हया औरतों में नजर नहीं आती, आज वो हया मर्दों में नजर नहीं आती। दुश्मन ने हाथ में मोबाइल दे दिया और सारी हया का जनाजा निकाल दिया। अल्लाह तुम्हारे जुर्म अजीब को माफ फरमा, हम नहीं जानते हैं, अपने हाथ से बटन दबाते हैं, हमारा ये बटन दबाना हमें जन्नत से करीब कर रहा है या जहन्नम से करीब कर रहा है। अल्लाह हम आपकी नाराजगी के मुताबिक बटन दबाते हैं या आपकी रजा के साथ बटन दबाते हैं। अल्लाह हमारी तन्हाई आपको मालूम है। अल्लाह सच्ची तौबा करते हैं। अल्लाह जो कुछ भी आपने नेमतें दी है, अल्लाह वो आपके रजा के मुताबिक इस्तेमाल हो, गुनाह में हम इस्तेमाल न करें। अल्लाह बेहयाई में इस्तेमाल न करें। अल्लाह जिना के करने में इस्तेमाल न करें। अल्लाह हमारे मर्दों की और हमारे औरतों की जिना और जिना के असबाब से पूरी पूरी हिफाजत फरमा। अल्लाह सबको हया अता फरमा, सबको इफ्फत और पाक दामनी अता फरमा। अल्लाह जैसा पर्दा औरतों को करना
करना चाहिए। अल्लाह 100% ऐसा पर्दा करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह वो पर्दा फिर से अल्लाह औरतों को दे दे। अल्लाह उस नेमत से औरतों को महरूम न फरमा। अल्लाह माशरे को बाहया बना दे। अल्लाह माशरे में रहने वालों को इफ़ीफ और पाक दामन बना दे। बेहयाई से सबकी हिफाजत फरमा। नमाजों की पाबंदी नसीब फरमा। तकबीर उला का अहतमाम अता फरमा। दवा में जिक्र और दवा में तात की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे रोजों को कबूल फरमा, हमारी तरावी को कबूल फरमा, हमारी अल्लाह दुआ और मुनाजात को और जिक्र अश्कार को कबूल फरमा, हमारे एतिकाफ को कबूल फरमा। अल्लाह जो अमल की आपने तौफीक अता फरमाई, अल्लाह जिस तरह हम नाकिस है हमारी आमाल भी कोताही और नुक्स से भरे हुए हैं, लेकिन अल्लाह आपकी जात तो कामिल है। अल्लाह आप इसे कामिल बनाकर कोताहियां माफ फरमाकर अल्लाह तो इसे कबूल फरमा लीजिए। और अल्लाह इन रोजों को हमारी जिंदगियों में तकवा और परहेजगारी के पैदा होने का जरिया बना दीजिए। अल्लाह तो हम सबको मुत्तकी परहेजगार बना दीजिए। अल्लाह तो हमें अपना बना लीजिए। अल्लाह अपने नेक बंदे बंदियों में शामिल फरमा दीजिए। अल्लाह अपने साले और सालिहा बंदियों में हमारा शुमार फरमा दीजिए। अल्लाह शोहरों को बीवियों के हुकूक अदा करने वाला बना और बीवियों को शोहरों की इताअत और फरमाबरदारी और खिदमत करने की, अपनी जात की हिफाजत करने की और अल्लाह इफ्फत और पाक दामनी के साथ घर में शोहर के तमाम हुकूक का अदायगी का एहतमाम करने की तौफीक अता फरमा। आज तक जो कोताहियां हुई है अल्लाह हम सच्ची माफी मांगते हैं, हमारी इन कोताहियों को माफ फरमा। अल्लाह अब तक हम नहीं जानते थे, जानते थे तो हमारा इस पर यकीन नहीं था। अल्लाह आज से अल्लाह अहद करते हैं हम अपने शोहरों के हक अदा करेंगे, उसमें कोताही नहीं करेंगे और शोहर अपनी बीवियों के हुकूक अदा करेंगे। अल्लाह इस तरह खुशगवार घरों में जिंदगियां गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह घरों में सुकून अता फरमा, मोहब्बत उल्फतें अता फरमा, आपस की अदावतें खत्म फरमा, आपस की नफरतें खत्म फरमा, अल्लाह आपस का इंतिशार खत्म फरमा, अल्लाह घरों से जिला को खत्म फरमा, अल्लाह हर तरह के शुकूक और शुबहात की जिंदगियां खत्म फरमा, अल्लाह शोहर को बीवी पर पूरा इत्मीनान और बीवी को शोहर पर पूरा इत्मीनान अता फरमा। अल्लाह जो कुछ है मेरा शोहर है, शोहर समझे जो कुछ है मेरी बीवी है। अल्लाह इस तरीके से जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह शादी की खुशियों से इस दिवाली मसरतों से सबको माला माल फरमा। अल्लाह हुजूर पासम का उम्मती जहां कहीं हो हर एक के ईमान आमाल जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा, परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा, बीमारों को शिफाए कामिला दाइमा जीरा मुस्तकिरा नसीब फरमा, बेरोजगार को लाल उसत बरकत वाले रोजगार अता फरमा, बेकसूरों की रिहाई के फैसले फरमा, बेनिकाही जोड़ों को नेक साले जोड़े अता फरमा। माँ बाप परेशान है, घर में जवान बेटा जवान बेटी हो गई, उनके रिश्ते तलाश कर रहे हैं लेकिन मुनासिब रिश्ते नहीं मिल रहे हैं। अल्लाह सबके लिए मुनासिब रिश्तों का इंतजाम फरमा कर, अल्लाह उनके निकाह और शादियों के अल्लाह आसानियां पैदा फरमा, बे औलादों को औलाद अता फरमा, ना फरमान औलाद को अल्लाह तू अपना मुती फरमा बरदार बनाकर, माँ बाप का फरमा बरदार बनाकर, अल्लाह उनको दीनदार बनाकर माँ बाप की आंखों को ठंडा फरमा। अल्लाह मुसलमानों की पूरी पूरी नुसरत फरमा, शियत राफजियत यहूद और नसारा के शर से अल्लाह इस्लाम और अहले इस्लाम की पूरी पूरी हिफाजत फरमा। अल्लाह मजलूम मुसलमानों की पूरी मदद फरमा। अल्लाह फलस्तीन मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह जुल्म की जालिमों ने हद कर दी, रमजान का महीना तरावी पढ़ी जा रही है और उन पर बम बरसाए जा रहे हैं और अल्लाह थोड़ी देर में लाशों की लाशें लगा दी जाती है। अल्लाह अल्लाह जालिम को हाथ को जुल्म से रोक दे। अल्लाह मजलूम की पूरी पूरी मदद और नुसरत फरमा दे। अल्लाह तो अपनी नुसरत शामिल हाल फरमा दे, मुल्क शाम के मुसलमानों की, अफगान के मुसलमानों की, बर्मा के मुसलमानों की, कश्मीर के मुसलमानों की, जहां कई मुसलमान मजलूमियत का शिकार है, अल्लाह तू तमाम मुसलमानों की पूरी पूरी हिफाजत फरमा, अल्लाह उनकी नुसरत और मदद फरमा,
اے اللہ جس طرح آپ نے بدر میں فرشتوں کو اتار کر صحابہ کی مدد کی تھی، اللہ آج کے فرعونوں کو ختم کرنا، آج کے ظالموں کو چن چن کر تہس نہس کر دینا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اے اللہ فرعون کو آپ نے ختم کیا اور اللہ ڈبو کر ہلاک کیا، آج کے فرعون جتنے لوگ اپنی گردنیں اونچی کر رہے ہیں اور یوں کہہ رہے تمہارے رب کو بلاؤ، تمہارے اللہ کو بلاؤ، اے اللہ آپ آ جائیے اور ان سے آپ نمٹ لیجئے، اے اللہ ان کو دھرتی سے ختم کر دیجئے، اور اللہ اگر ہدایت ہے تو ہدایت دے دیجئے، اور اگر ہدایت نہیں ہے تو ایسے ظالموں کو چن چن کر اے اللہ اس زمین کو پاک کر دیجئے، اے اللہ ان کے تمام ہتھیاروں کو انہیں پر الٹ دیجئے، اے اللہ جو وہ اسلام اور مسلمانوں کے بدنام کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں، اے اللہ ان کی سازشوں کو پھیل کر دیجئے، اے اللہ ان کی سازشوں کو ناکام کر دیجئے، اے اللہ ہندوتوا کے ایجنڈوں کو ناکام کر دیجئے، اے اللہ اسلام اور اے اللہ اسلام کی صداقت کو ہر کچے پکے گھر میں داخل فرما دیجئے، اے اللہ غیروں کو بھی اسلام کے سمجھنے کی اور ہدایت کی طرف آنے کے اللہ شکل صورتیں پیدا فرمائیے، اللہ حرمین شریفین کے بھی احترام اور تقدس کے باقی رہنے کی شکل صورتیں قائم فرمائیے، اللہ جو لوگ اس کے احترام کو پامال کر رہے ہیں اللہ ان کے ہاتھوں سے اقتدار کو لے کر ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں اقتدار عطا فرمائیے جو امانت دار ہو، دیندار ہو، اسلامی تشخص کو برقرار رکھنے والے ہو، حرمین شریفین کا احترام اور تقدس کو باقی رکھنے والے ہو، ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں اقتدار عطا فرمائیے، بے دینوں اور ملحدوں کے ہاتھوں سے اقتدار کو لے لیجئے، خلافت اسلامیہ کی خلافت راشدہ کے ناش پر خلافت اسلامیہ قائم فرما دیجئے، اے اللہ جو لوگ خلافت اسلامیہ قائم کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں اللہ جس ملک میں بھی ہو رہی ہو، اے اللہ تو ان کی خوب حفاظت فرما، اے اللہ ان کے کام کو آگے بڑھا، اور اللہ چپے چپے میں اے اللہ خلافت اسلامیہ کو قائم فرما دیجئے، اے اللہ اس کی صداقت اور اس کے فائدے سے اے اللہ پوری امت کو مالا مال فرما دیجئے، اے اللہ اسلام کی سچائی ہمیں بھی سمجھا دیجئے، اے اللہ اس کے اچھے اخلاق سے ہمیں بھی مزین فرمائیے، عقائد صحیحہ، علوم نافیہ، اخلاق فاضلہ سے ہم کو بھی مالا مال فرمائیے، بری عادتوں سے، بری صحبتوں سے ہم کو بھی بچا دیجئے، اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے بہترین جزائے خیر عطا فرمائیے، اے اللہ جو ایک نبی کو اے اللہ امت کی طرف سے دیا جاتا ہے، اے اللہ آپ اپنی شان شان اتنی بڑی قربانیاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین کی امانت کو پھیلانے میں لگائی ہے، اے اللہ بہترین بدلہ ہماری طرف سے پہنچا دیجئے، اے اللہ صحابہ کو بھی، تابعین تبع تابعین کو بھی، ہمارے نیک بندوں کو بھی، اے اللہ جنہوں نے قربانیاں دی اور یہ دین ہم تک پہنچا، اے اللہ ان کو بہترین سے بہترین بدلہ نصیب فرمائیے، ہمارے اساتذہ، مربی، والدین جو دنیا سے جا چکے ان کی مغفرت فرما دیجئے، ان کے قبر کو جنت کا باغ بنا دیجئے، ان کے قبروں کو رحمت اور مغفرتوں سے ڈھانپ لیجئے، اے اللہ جن کے والدین اساتذہ زندہ ہے اللہ ان کو صحت، قوت، عافیہ، سلامتی، حلال برکت والی روزی عطا فرما کر کسی کو کسی کا محتاج دست نگر نہ بنائیے، ہمیں اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ماں باپ سے دعائیں لینے والا بنائیے، اللہ ماں باپ کے ساتھ راحت رسانی کا معاملہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اللہ دل و جان سے ہم اپنے ماں باپ کی خدمت کریں، ماں باپ اے اللہ آج ہے کل نہیں رہیں گے، اللہ ماں باپ کو دیکھنے کو آنکھیں ترسے گی لیکن اللہ کہیں کہیں انہیں آ جائیں گی، ہمارے گھر ماں باپ سے خالی ہو جائیں گے، اے اللہ ماں باپ کی خوب قدر کرنے والا بنا، ان کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ ماں باپ کو بھی اپنی اولاد کی صحیح تعلیم اور تربیت کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ دنیا سے اس حال میں جائے کہ ہمارے دل ایمان کے نور سے منور ہو، کسی کا کوئی اکبر باقی نہ رہ گیا ہو، اللہ زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو، ہم آپ کی ملاقات اور نبی اور صحابہ کی ملاقات کا شوق دل میں لے رہے ہو، اور جنت سے فرشتے کفن لے کر پہنچے ہو، ہمیں وہ فرشتے نہلا رہے ہو، قبرستان تک استقبال ہو رہا ہو، قبر انتظار میں ہو، کب نیک روح آئے گی،
अल्लाह ऐसी जिंदगी गुजारने की और अल्लाह ऐसी मौत हमारी आए जिस मरने को आपने और आपके नबी ने पसंद किया। अल्लाह बुरी मौत से, अचानक की मौत से, बुरे हादसा से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह दीन की मेहनत करते हुए, दीन की खिदमत करते हुए, दीन की इशात करते हुए अल्लाह हम आपके पास आ रहे हो। अल्लाह उसकी शक्ल सूरतें पैदा फरमा, जो नेमतें, जो सलाहियतें, जो कुआ आपने अता फरमाए है अल्लाह, ये सब अल्लाह इल्म और इल्मी की इशात में, दीन और दीन की मेहनत में देर दूर तक के लिए अल्लाह इखलास और इस्तेकामत के साथ कबूल फरमा। दुनिया के पीछे इसको जाये करने से हमारी हिफाजत फरमा। हमको अबनाए दुनिया में से न बना, अबनाए आखिरत में से बना दे। अल्लाह अपने घर का हर साल का हज उमरा नसीब फरमा। अल्लाह आज एक किताब लाए हैं लेकिन दरवाजे बंद हो गए, परवरदिगार अल्लाह कभी आपके घर की हाजिरी नागा नहीं होती थी, अल्लाह तो हमारे कसूरों को माफ फरमा। अल्लाह अल्लाह हमारी कौन सी कोताहियां हो गई, कौन सी गफलतें हो गई कि हम आपके घर की हाजिरी से महरूम हो गए। अल्लाह तू जल्दी से उम्र और हज करने वालों के लिए अपने घर के दरवाजे खोल दे, आसानियां पैदा फरमा दे, मस्जिदों के भी दरवाजे खोल दे। अल्लाह कोरोना को पूरी दुनिया से खत्म फरमा दे, अल्लाह इस वबा को खत्म फरमा दे। अल्लाह जो वबा में चले गए उनकी मगफिरत फरमा, अल्लाह जो मुब्तला है उनको शिफा अता फरमा। अल्लाह बहुत सारे लोग अब भी इस बीमारियों में मुब्तला है, अल्लाह जहां बीमारी लगती है बस सोचने लगता है अब तो मेरी मौत आ जाएगी अल्लाह, और वाकियात भी ऐसे सुनते हैं, रोजाना कितने सारे लोगों की कब्रें खोदी जा रही है, घरों में बच्चे यतीम हो रहे हैं, औरतें बेवा हो रही है। अल्लाह कभी सोचा नहीं था कैसी आजमाइश में मुब्तला किए जाएंगे। अल्लाह हमारी बुराई और गुनाह के नतीजे में अल्लाह कैसी इब्तिला आ गई, अल्लाह कैसी आजमाइश आ गई, अल्लाह कैसी मुसीबत में हम गिरफ्तार हो गए। अल्लाह अल्लाह ये मुसीबत उम्मत से हटा दे, अल्लाह ये बला उम्मत से हटा दे, अल्लाह ये वबा उम्मत से हटा दे, अल्लाह पूरे आलम से अल्लाह इस वबा को दूर फरमा दे, अल्लाह मोहली कमरा से उम्मत की हिफाजत फरमा दे, अल्लाह अपनी रहमत उम्मत की तरफ मुतवज्जे फरमा, अपने गजब को उम्मत से हटा दे, अल्लाह अपनी रहमत को मुतवज्जे करने आमाल करने की तौफीक अता फरमा, अपने गजब को मुतवज्जे करने वाले आमाल से उम्मत की हिफाजत फरमा। अल्लाह ये रमजान का महीना अभी कुछ दिनों में रुखसत हो जाएगा, अल्लाह आईदा रमजान हम में से कौन जमीन के ऊपर रहता है, कौन जमीन के नीचे चला जाता है। अल्लाह बाकी दिनों की कदर नसीब फरमा, और अल्लाह हमारे और पूरी उम्मत के हक में अल्लाह सबको रहमत का हकदार बना दे, सबको मगफिरत का हकदार बना दे, और सबको जहन्नम से आजादी और खलासी अता फरमा दे। और अल्लाह रमजान को हमारे हक में सलामती वाला बना, हमको रमजान के हक में सलामती वाला बना, और अल्लाह रमजान को हमारे हक में कबूल फरमा दे। शबे कदर की इबादत हमारे लिए आसान फरमा, अल्लाह नहीं मालूम है ये रात भी शबे कदर हो। अल्लाह जो घड़िया जो वक्त और जो इबादत आप करवा ले अल्लाह, इबादत के साथ अपने रजा के साथ अल्लाह इन रातों को गुजारने की तौफीक अता फरमा। नाकदी से, गीबतों से अल्लाह, जिससे रातों से अल्लाह महरूमी हुआ करती है उससे हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके मुकर्रब फरिश्ते थे, उनकी बददुआ से और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आमीन कहा है, रमजान का महीना जिसकी जिंदगी में आया और उसने अपनी मगफिरत न फरमाई, उसकी मगफिरत न हुई हो वो हलाक हो जाए, अल्लाह उस हलाकत से हमारी हिफाजत फरमा, उस महरूमी से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह तू हम सबको बख्श दे, अल्लाह तुम्हें अपना बना ले। अल्लाह इतना बड़ा मजमा किसी सखी के दरवाजे पर चला जाए, एक पैसे की भीख मांग दे वो भी दे देगा, न देते हुए शर्माएगा। आप तो सखियों के सखी है, अल्लाह आपके खजाने लामहदूद है, आपसे न मांगा जाए आप नाराज होते हैं, आपसे मांगा जाए आप खुश होते हैं। अल्लाह हमारी अल्लाह ये हाथ जो आपके सामने उठाए गए हैं, अल्लाह सबकी जायज मुरादों को आप जानते हैं,
अल्लाह हमसे जिन्होंने दुआओं के लिए कहा, ये उठने वाले हाथों से जिन्होंने दुआओं के लिए कहा और दुआओं की तवक्कुर उम्मीद रखे हुए है, सबकी जायज मुरादे आपको मालूम है। अल्लाह सबको सेहत, कुव्वत, आफिया, सलामती, हलाल बरकत वाली रोजी अता फरमाकर किसी को किसी का मोहताज और दस्त निगर न बना, सबकी जायज मुरादे पूरी फरमा। आज तक मांग कर महरूम नहीं हुए, आज भी आइंदा के लिए महरूम न फरमा। अल्लाह जो मांगा वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गए अपनी शान शान अता फरमा दीजिए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबा ने, ताबीन तबे ताबीन और आपके नेक बंदे जो भी एहतिकाफ में बैठे हुए हैं, दुआएं कर रहे हैं और आज तक जो दुआएं अच्छी अच्छी आपसे मांगी गई, अल्लाह वो सारी दुआएं हमारे हक में और पूरी उम्मत के हक में कबूल फरमा। जिन चीजों से पनाह चाही गई उन तमाम चीजों से हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। रब्बना जिना कताइबीन वला तरुद्दना खाइबीन। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन बिमा वालू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बिरहमतिका या अरहमर रहीम।